ओके तभी तो सोचो हाँ ससुर जी, यहाँ से बारात लेके निकलूं क्या फटाफट से? एक बार क्या बोलते हैं कालच पकड़ हाय हाय इतना सुकून। घुमाता है ना भाई, इसी के लिए मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। तो भाई इसी टाइप का भीड़ देखने को मिलेगा। एंड भाई यार साइड हो जाए भैया, साइड हो जाओ थोड़ा सा। एंड भाई यार इसी टाइप का देखने को मिलेगा। तो आज है मार्केट गाइस, तो प्लीज़ आंटी जी साइड दे दीजिए थोड़ा सा जाने के लिए। एंड भाई यार कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। ओके एंड यहाँ पे खाली है तो गाइस कुछ इसी टाइप का नज़ारा दिख। ओ भाई साइड हो जाए थोड़ा। एंड भाई यार इतना क्राउड है यहाँ पे। ओके